दुनिया भर में हजारों लोग एक अजीब आवाज सुनते हैं, लेकिन उनके आसपास कोई और उसे सुन ही नहीं पाता। इस मिस्ट्री को द हम कहा जाता है। एक लो फ्रीक्वेंसी हमिंग साउंड जो कुछ ही लोगों को सुनाई देती है। अमेरिका, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड से लेकर दुनिया के कई हिस्सों में इसकी रिपोर्ट्स मिली है। कुछ लोग कहते हैं ये सीक्रेट मिलिट्री एक्सपेरिमेंट है और कुछ मानते हैं ये धरती के अंदर से आने वाली कोई अननोन फ्रीक्वेंसी है। आज तक कोई नहीं जान पाया ये साउंड आखिर आता कहां से है। अगर तुम्हें एक रात ये हम सुनाई दे तो क्या तुम इसका पीछा करोगे?